आप सभी ने प्लेन नाचोस तो बहुत खाए होंगे, पर क्या कभी आपने चीज़ी नाचोस ट्राई किए हैं? तो चलो आज बनाते हैं। तो सबसे पहले मैंने लिए हैं नाचोस, उसमें ऐड की है बारीक कटी हुई अनियन और कैप्सिकम। फिर उसमें ऐड की है मैंने मोज़रेला चीज़, उसके साथ ग्रेट कर दी है प्रोसेस्ड चीज़। फिर मैंने ऐड किया है इसमें ऑरिगेनो, चिली फ्लेक्स और पेरी पेरी मसाला। फिर इसको मैंने रख दिया था 5 मिनट्स के लिए, पहले से प्री हीट कर लिया था ओवन को। उसके बाद 180 डिग्री सेल्सियस पे मैंने इसको रख दिया 5 मिनट्स के लिए। फिर 5 मिनट बाद हमारी चीज़ बहुत अच्छे से मेल्ट हो गई थी और ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस दिख रहा था। तो आप भी इसको ट्राई ज़रूर करना और मुझे कमेंट में बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस।